तो हेलो दोस्तों, मैं एसआर आपका स्वागत करता हूं मेरे एसआर एजुकेशन चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, आज मैं लाया हूं आपके लिए एनालॉजी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, यहां पे आपको ये टॉप दोस्तों 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो लगातार 2-3 सालों से यहाँ पे ट्रेंड फॉलो किए हुए हैं। तो बिल्कुल बेसिक लेवल से बताने वाला हूँ किस तरीके से दोस्तों रिलेशनशिप स्थापित करने होते हैं, कैसे रिलेशनशिप पता करते हैं, बिल्कुल फुल डिटेल में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। अगर आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ से आप दोस्तों देख पा रहे होंगे कुत्ता का संबंध दोस्तों डाबरमैन से किस प्रकार है। दोस्तों यहाँ पे दो ही रिलेशनशिप बनते हैं। अगर आप एक क्वेश्चन देखोगे दोस्तों तो इसमें से दो रिलेशनशिप बनते हैं। एक होता है दोस्तों बेसिक रिलेशनशिप दोस्तों, जो कि इसका रिलेशनशिप इससे होगा, एंड दूसरा रिलेशनशिप बनता है इसका इससे रिलेशन। इसे कहते हैं दोस्तों डेवलप्ड रिलेशन। तो दो ही प्रकार के रिलेशन बनाने होते हैं हमको। इस क्वेश्चन में ज़्यादा रिलेशन नहीं होते हैं, तो सिर्फ माइंड में दो ही रिलेशन रखने हैं जब हम रिलेशन लगाएं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, कुत्ता का संबंध डाबरमैन से है, उसी प्रकार मछली का संबंध किससे होगा। तो हमसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए दोस्तों, कुत्ता डाबरमैन की क्या होती है, एक प्रजाति होती है। तो सिंपल सी बात है, मछली की एक कोई प्रजाति दी गई होगी इन चार ऑप्शन में से। तो पूडल कोई प्रजाति नहीं होती, जर्सी कोई प्रजाति नहीं होती, सैलमैन, जी हाँ दोस्तों, मछली की एक प्रजाति होती है दोस्तों सैलमैन। तो इसी प्रकार हमने दोस्तों यहाँ पे रिलेशनशिप स्थापित कर दिया, संबंध स्थापित कर दिया। बस सिंपल से दोस्तों यहाँ पे हमको रिलेशनशिप स्थापित करने हैं। तो चलिए दोस्तों, कार का संबंध ड्राइवर से है दोस्तों। कार का संबंध ड्राइवर से किस प्रकार दोस्तों, कार को कौन चलाता है, ड्राइवर चलाता है। तो सिंपल सी बात है, हवाई जहाज को कौन चलाएगा, कैप्टन। एयर होस्टेस चलाएगी क्या, अरे नहीं चलाएगी भैया, कैप्टन चलाएगा, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे कैप्टन चलाएगा क्या, नहीं चलाएगा दोस्तों, कैप्टन भी नहीं चलाएगा। हवाई जहाज उड़ाता है पायलट, आपको मालूम होगा, है ना। बता, कैप्टन मानने लगे थे, कैप्टन नहीं उड़ाता दोस्तों, कैप्टन चलाता है जहाज। तो हवाई जहाज का संबंध किससे होगा, पायलट से होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बंदूक का संबंध गोली से किस प्रकार है दोस्तों। तो यहाँ पे हमको रिलेशनशिप में दिमाग लगाना होता है। बंदूक का संबंध गोली से, तो भैया बंदूक में गोली भरी जाती है, उसी प्रकार टॉर्च में क्या भरी जाएगी, आग, नहीं दोस्तों, बैटरी। हाँ, आग टॉर्च में क्या भरी जाएगी, बैटरी तो भरी जाएगी। यहाँ पे अंधकार भी गलत हो जाएगा एंड मोमबत्ती भी गलत हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बानर का संबंध बड़बड़ाना से है, तो ऊँट का संबंध क्या होगा दोस्तों। तो बानर क्या करता है, बड़बड़ाता है, तो ऊँट घुरघुराता है। जी हाँ दोस्तों, ना ही हिननाता है, ना ही मिनमियाता है, ना ही कराता है। ऊँट हमेशा क्या करता है, घुरघुराता है। तो इसलिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा घुरघुराना। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन पूछा गया है। देखो दोस्तों, इतने ही सरल पूछे जाते हैं। हमको लगता है कुछ बड़ा पूछेगा, कुछ हाई लेवल का पूछेगा, बिल्कुल हाई लेवल का नहीं, बड़े सरल होते हैं, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है। तो चलिए दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। भविष्यवाणी का संबंध किससे है, भविष्य से है, तो खेद का संबंध किससे होगा। तो सिंपल बात, भविष्यवाणी भविष्य से संबंधित, खेद किससे संबंधित होगा, अतीत से संबंधित होगा। हमको अतीत में ही खेद होता है ना, अरे हमको खेद है कि आपको हमने मारा था। तो ये चीज़ें होती हैं दोस्तों। इस तरीके से आप रिलेट करोगे ना दोस्तों, तो आसानी से आप हल कर पाओगे। चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम पढ़ते हैं दोस्तों 14वां क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों 14 नंबर क्वेश्चन, विरोधी शत्रु। तो विरोधी का संबंध शत्रु से कैसे लग रहा है दोस्तों, दोनों समानार्थी लग रहे हैं। विरोधी शत्रु समानार्थी है। तो सिंपल सी बात है, विपत्ति भी का भी क्या ढूंढेंगे दोस्तों, समानार्थी ढूंढते हैं। विपत्ति का समानार्थी क्या होता है, मित्र नहीं होता, सक्रिय ये भी नहीं होता, प्रेम नहीं होता, कठिनाई, जी हाँ दोस्तों, विपत्ति का होता है कठिनाई। चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे। तो ऊष्मा का संबंध कैलोरी से है। तो ऊष्मा कैलोरी की क्या है, एक यूनिट है, एक इकाई है। तो ध्वनि की इकाई क्या होगी, डेसिबल, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जनरल नॉलेज भी काफ़ी इंक्रीज हो रहा होगा। और दोस्तों ये ऐसी प्रकार के क्वेश्चन रीजनिंग में यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जीवाश्म का संबंध विज्ञान से है, तो जीवाश्म विज्ञान का संबंध जीवाश्म से है। तो दोस्तों यहाँ पे कपाल विज्ञान का संबंध किससे होगा दोस्तों। तो जीवाश्म विज्ञान का है, तो कपाल विज्ञान का संबंध किससे होगा, खोपड़ी से होगा, ना ही अग्ना से होगा, ना ही थायराइड, ना ही फेफड़े। कपाल विज्ञान का संबंध होगा खोपड़ी से। दोस्तों आप नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि नोटियल्स का संबंध, दोस्तों इसे छोड़ देते हैं, ये कठिन है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, पोशाक का संबंध दर्जी से है, तो बढ़ई का संबंध किससे होगा दोस्तों। तो बढ़ई का संबंध होगा दोस्तों लकड़ी से, फर्नीचर से, चमड़ा से, कपड़ा से। सिंपल सी बात है दोस्तों, फर्नीचर से होगा। जिस प्रकार पोशाक दर्जी बनाता है ना पोशाक, तो बढ़ई क्या बनाएगा दोस्तों, फर्नीचर बनाएगा, कपड़ा बनाएगा, लकड़ी बनाएगा, फर्नीचर ही बनाएगा। तो दोस्तों इसी से दोस्तों यहाँ पे आप नेक्स्ट क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस देखते हैं दोस्तों 20 क्वेश्चन दोस्तों। तो हृदय का संबंध दोस्तों कार्डियोलॉजिस्ट से है। तो हृदय का अध्ययन कौन करता है, कार्डियोलॉजिस्ट किया जाता है। तो वृक्क का अध्ययन दोस्तों नेफ्रोलॉजिस्ट होगा, क्योंकि आपको पता होगा वृक्क किससे मिलकर बनता है, नेफ्रॉन से मिलकर बनता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा गया है। तो वृक्क का संबंध किससे होगा, नेफ्रोलॉजिस्ट से होगा। और अगर वीडियो अच्छी लग रही होगी, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। इसी तरीके का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।